इंजेक्टर अडेप्टेशन प्रोग्रामिंग कैसे करना है बताते हैं। बस बंद रुको 1 मिनट। इंजन इलेक्ट्रॉनिक में जाना है। इसके बाद ओके कर देना है ये। इसके बाद में सबसे पहले एक्सेस परमिशन लेना पड़ेगा। इसके अंदर कोड डालना है 27971। इसके बाद लॉगिन एक्सेस हो गया ये देखिए। उसके बाद में बेसिक सेटिंग में जाना है। बेसिक सेटिंग के बाद में अडेप्टिंग इंजेक्टर मिनिमम डिफाइंड क्वांटिटी आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में ओके कर देना है इसको। अब यहाँ पर आ गया नॉट रनिंग, ये एडजस्ट पे क्लिक करना है। इधर ये रनिंग स्टेटस आ गया। तो इसका प्रोसेस ये है, पहले ब्रेक प्रेस करना है और दूसरा आके फिर क्लच प्रेस कर लेना है। फिर उसके बाद में ब्रेक छोड़ देना है, फिर क्लच छोड़ देना है, फिर एक बार एक्सीलेटर फुल प्रेस करना है ये, फिर एक एक्सीलेटर छोड़ देना है। देखिए एडप्टेशन चालू हो गया इसका, देखिए। और यह ऑटोमेटिकली देखिए रनिंग स्टेटस आई है। और अभी ये 10 मिनट तक ऐसे प्रोसेस चलेगा और उसके बाद में ये पूरा कंप्लीट। ये एडप्टेशन हो गया है पूरा। अब इंजन नॉर्मल है, नॉकिंग साउंड भी कम हो गया है। और ये देखिए इधर स्कैनर में फिनिशिंग करंटली ये पूरा एडप्टेशन हो गया है।